There is an ancient prayer in the Indian culture. Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya. Which means, lead me from unreal to real, from the darkness of ignorance to the light of knowledge and wisdom. May I request the Honorable President of India to kindly present these Vayoshreshtha Samman to the award winners. Manani, kripya iske liye manch ke samne aane ki kripa kare. Sabse pehle individual awards diye jayenge. Centenarian category, yani shat varshiya shreni ka puraskar mil raha hai. Shri Chemancheri Kunniraman Nair ko, jo ki Kozhikode, Kerala se hain. Shrimati Arvind Vishnukant Dave Akshat Vadodara Gujarat. Aamantran hai Shrimati Arvind Vishnukant Dave Akshat ki putri Miss Vibhuti aur Miss Neelam Assistant Resident Commissioner Gujarat ko ki ves puraskar ko grahan kare. Shri Thanga Darlong, Kailash Shahar District, Unakoti, Tripura. Shri Shailendra Singh, Resident Commissioner, Government of Tripura, is receiving the award on behalf of Shri Thanga Darlong. Swargi Kishan Chandgar, Zila Saharanpur, Uttar Pradesh. पुरस्कार को ग्रहण कर रहे हैं उनके पुत्र श्री वी के गर्ग आइकॉनिक मदर प्रतिष्ठित माता पुरस्कार श्रीमती कौशल्या जोशी जालंधर पंजाब को प्राप्त हो रहा है श्रीमती कौशल्या जोशी से आग्रह है कि कृपया ये पुरस्कार ग्रहण करें लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड आजीवन उपलब्धि पुरस्कार डॉक्टर पार्वती देवी पाटिल गुलबर्गा कर्नाटक I request Dr. Parvati Devi Patil to kindly receive the award. Unke putra Shri Suraj Patil bhi unke saath hain is shubh ghadi mein. Dr. Mahadev Rao Jyoti Ramji Meshram Nagpur, Maharashtra. Hamara agrah hai Dr. Mahadev Rao Jyoti Ramji Meshram se ki kripya ve award hasil kare. Unke putra Shirish Meshram bhi saath mein hai aur unki patni bhi unke saath mein hai. Creative Art, Shri Yumnam Rajendra Singh Imphal, Manipur. Shri Yumnam Rajendra Singh se hamara agrah hai ki kripya manuni Rashtrapati ji ke kar kamlo dwara ye puraskar grahan kare.
Shri B. Shankara Rao, Bangalore, Karnataka. Mr. B. Shankara Rao is kindly requested to receive the award. Shri S. Thippeswamy, Mysuru, Karnataka. क्रिएटिव आर्ट यानी सृजनात्मक कला के लिए ही पुरस्कार मिल रहा है श्रीमती मंगल रामचंद्र बंसोड़े करवड़ी सतारा महाराष्ट्र डॉक्टर डॉली दास डिब्रूगढ़ असम और अब बारी है स्पोर्ट्स एंड एडवेंचर की इस श्रेणी का ये पुरस्कार दिया जा रहा है श्री जीएस संधु पटियाला पंजाब को खेलकूद और साहसिक कार्य के लिए ही ये अवार्ड दिया जा रहा है श्री योगेंद्र वैद्य को जो अहमदाबाद गुजरात से हैं श्रीमती मनोरमा एम कुलकर्णी कोल्हापुर महाराष्ट्र करेज और ब्रेवरी का पुरस्कार मिल रहा है बिलासपुर छत्तीसगढ़ की डॉक्टर आभा वर्मा को जो कि मंच पर मौजूद हैं अपनी पुत्री के साथ स्वाति वर्मा के साथ शौर्य और बहादुरी में ही पद्मश्री श्री शंभुनाथ खजूरिया पुंछ जम्मू और कश्मीर को यह अवार्ड दिया जा रहा है जो कि मंच पर उपस्थित हैं साथ में उनकी पत्नी है श्रीमती सुदेश खजूरिया विभिन्न इंस्टीट्यूशंस को पुरस्कृत किया जाएगा बेस्ट इंस्टीट्यूशन फॉर प्रोवाइडिंग सर्विसेज टू सीनियर सिटीजंस एंड अवेयरनेस जनरेशन एंड द अवार्ड इज बीइंग बैक्ड बाय वरिष्ठ नागरिक केसरी क्लब दिल्ली किरण चोपड़ा जो कि चेयरपर्सन है इस पुरस्कार को हासिल कर रहे हैं अश्विनी चोपड़ा भी हैं जो उनके पति हैं मेंबर लोकसभा वरिष्ठ नागरिकों को सेवाएं तथा सुविधाएं प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत का पुरस्कार जीता है उज्जैन जिला पंचायत मध्य प्रदेश ने श्री महेश परमार चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट पंचायत उज्जैन श्री संकेत भोंटवे डीएम श्री संदीप जीआर सीईओ इस पुरस्कार को ग्रहण कर रहे हैं
वरिष्ठ नागरिकों को सेवाएं तथा सुविधाएं प्रदान करने वाले सर्वश्रेष्ठ शहरी स्थानीय निकाय और इस पुरस्कार के हकदार हैं नगर पालिका नागदा जिला उज्जैन मध्य प्रदेश, श्री अशोक मालवीय चेयरमैन नगर पालिका, श्री संकेत भोजवे तथा श्री भविष्य खोबरागढ़े चीफ म्युनिसिपल ऑफिसर नागदा मंच पर माननीय राष्ट्रपति जी से ये पुरस्कार ग्रहण कर रहे हैं। Best state in implementing the maintenance and welfare of parents and senior citizens act 2007 and providing services and facilities to senior citizens, and the award goes to Kerala. Shrimati KK Shailaja, Minister of Health and Social Welfare, Government of Kerala, and Mr. Biju Prabhakar, Secretary, Department of Social Justice, Government of Secretariat, Trivandrum, Kerala, both are receiving the award. Public sector organization in promoting the well-being and welfare of senior citizens, Bharat Heavy Electricals Limited, New Delhi. Best public sector organization. Shri Atul Sobati, CMD, Shri Bandhupadhyay, Director HR, dono hi is puraskar ko grahan kar rahe hain. Koti koti dhanyavad, Maninee Rashtrapati ji, aapka. वयोश्रेष्ठ सम्मान 2017 से पुरस्कृत हमारे नागरिक हम सब के लिए प्रेरणा के स्रोत हैं। आप सब की प्रेरणादायी विशेषताओं पर आधारित जो फिल्में हमने देखी हैं उनका व्यापक प्रचार और प्रसार भी होना चाहिए। माँ की ममता से लेकर संघर्ष में बहादुरी तक, कला से लेकर खेल और जोखिम तक, चिकित्सा से लेकर जनसेवा तक, अनेक क्षेत्रों में आपने जो समाज को योगदान दिया है उस सब से हम सबको सीखने की ज़रूरत है। आज जिनको अवार्ड्स दिए गए हैं उनमें दो नाम ऐसे हैं जिनका मैं प्रमुख रूप से उल्लेख करना चाहूँगा। 100 वर्ष से अधिक आयु की माता तुल्य श्रीमती अरविंद दवे, वो बीमारी के कारण यहाँ उपस्थित नहीं हो सकी हैं, तथा 101 वर्ष से अधिक आयु के पिता तुल्य श्री चेमन चेरी नायर जी को मैं विशेष रूप से नमन करता हूँ। नायर जी आए हुए हैं। आप सबसे प्रेरणा लेकर हम भारतवासी अपने जीवन को आशावाद, उत्साह और साहस के बल पर और अधिक सार्थक बनाएंगे, ऐसा मुझे विश्वास है। कहा जाता है कि अपने लिए तो सभी जीते हैं, जब हम दूसरों के लिए जीते हैं, दूसरे को प्रेरणा देते हैं, सेवा करते हैं, एक हम समाज में आदर्श बन जाते हैं, तो उनके जीवन की सार्थकता और बढ़ जाती है। और आज जिन लोगों को अवार्ड्स दिए गए हैं उन लोगों ने अपनी गतिविधियों के माध्यम से, अपने कार्यों के माध्यम से ये सिद्ध कर दिया है कि सचमुच में यदि आपको मानव जीवन मिला है तो ये कुछ करने के लिए मिला है। और इसके लिए मैं पुनः आप सबको बहुत बहुत बधाई देता हूँ। कहा भी गया है ये मनुष्य जीवन, तुलसीदास जी ने कहा था कि बड़े भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथन गावा, साधन धाम मोक्ष कर द्वारा, पाई न जही परलोक समारा। अर्थात ये मनुष्य का जीवन जो है वो बड़े भाग्य से मिलता है, बड़े पुण्यों के आधार पर मिलता है। और ये भी कहा गया है कि ये शरीर देवताओं के लिए भी दुर्लभ है, देवताओं की भी एक श्रेणी है, लेकिन उनकी वो अपने लिए कुछ कर नहीं सकते,
उनकी कर्म की स्थिति जो है वो बिल्कुल नगण्य होती है, और इसीलिए देवताओं की तुलना में ये मनुष्य का जीवन और भी श्रेष्ठ कहा गया है। इसके अलावा ये भी कहा गया है कि ये साधना का धाम और मोक्ष का द्वार है। मित्रों, में जब हम सब भारतवासी हैं, विशेष करके ये हमारी संस्कृति है, हमारी धरोहर है, हमारा कल्चर है कि हम अपने लिए तो जीते ही हैं, हम पड़ोस के लिए भी जीते हैं, समाज के लिए भी जीते हैं, देश के लिए भी जीते हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि हम विश्व के लिए भी जीते हैं। ये केवल और केवल भारतीय वासियों की ही विशेषता है। पिछली जनगणना के अनुसार हमारे देश में वरिष्ठ नागरिकों की आबादी लगभग 10.5 करोड़ थी, जो कि हमारी कुल आबादी का लगभग 8.5% है। स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार तथा अन्य कारणों से हाल के दशकों में औसत जीवन काल में वृद्धि हुई है। इसमें और भी वृद्धि होने की संभावना है। अनुमान है कि 2050 तक लोगों की संख्या हमारी कुल जनसंख्या का, वरिष्ठ लोगों की संख्या हमारी कुल जनसंख्या का लगभग 19% हो जाएगी। वैसे हम सब लोगों के लिए, मैं 2050 की बात कर रहा हूँ, अभी बहुत समय वैसे प्राचीन काल से ही हमारे देश में सामान्य जीवन काल 100 वर्ष का माना जाता, और इसीलिए एक विभाजन भी किया गया, ब्रह्मचारी जीवन, उसके बाद वानप्रस्थ और वृद्ध अवस्था, में उसमें नहीं जाना चाहता हूँ, लेकिन जो उन्होंने एक विभाजन किया है उसके मुताबिक 100 वर्ष तो जीना ही चाहिए। लेकिन 100 वर्ष तक स्वस्थ और आत्मनिर्भर रहते हुए जीवन यापन की प्रार्थना भी की जाती है, और यहाँ तक कि जो हमें बुजुर्गों से जो आशीर्वाद मिलता वो भी यही कहते हैं कि शतायु, अर्थात आपकी उम्र, आप 100 साल तक जिए। संस्कृत का एक श्लोक है यजुर्वेद का, उसमें कहा गया है पश्येम शरदा शतम, जीवेम शरदा शतम, शृणुयाम शरदा शतम, प्रब्रवाम शरदा शतम, अर्थात हम 100 सालों तक ठीक से देखें, जीवित रह सकें, सुन सकें, बोल सकें और आत्मनिर्भर रह सकें। शायद प्रकृति के साथ समन्वय बैठाकर जीने की कला तथा समाज में एक दूसरे से जुड़े रहने की परंपरा के कारण लोगों की आयु लंबी रहा करती होगी। अब इतनी नहीं है, धीरे धीरे बढ़ रही है, लेकिन भारत में बड़ों का सम्मान करने, आशीर्वाद लेने और उनकी देखभाल करने की हमारी परंपरा रही है। पाठशालाओं में सिखाया जाता था कि जो लोग सम्मानपूर्वक अभिवादन करते हैं, हमेशा वरिष्ठ लोगों की सेवा करते हैं, उनकी आयु, विद्या, यश और बल में लगातार बढ़ोतरी होती रहती है। वृद्धों की उपेक्षा और अवहेलना के दुखद उदाहरण भी देखने को मिलते हैं। आए दिन ये जो जीवन की भाग दौड़ है, मुझे लगता है आजकल हर किसी का, व्यक्ति का जीवन एक मैकेनिकल लाइफ बन गया है, बिल्कुल मशीन की तरह। और विशेष करके जो हम लोग शहरों में रहते हैं, उनका जीवन तो ठीक इसी प्रकार से है। ये संवादशीलता की कहीं ना कहीं कमी है, नहीं होना चाहिए। संवेदनशीलता के आधार पर निर्मित समाज में व्यक्ति, परिवार, समूह तथा समाज, सभी स्तरों पर हर व्यक्ति का सम्मान होता है और होना भी चाहिए। कभी कभी जिनका मैंने उपेक्षा और अवहेलना का उदाहरण दिया है, कभी कभी लगता है कि हमें वरिष्ठ लोगों को, जो लोग काम करते हैं, अच्छा काम करते हैं, इस प्रकार का काम करते हैं जिनको आज पुरस्कृत किया गया है, कि उनको समाज, सरकार और अन्य बाहरी लोगों से सम्मान तो मिलता है, लेकिन अपने घर में
और अपने परिवार में सम्मान के स्थान पर तिरस्कार और उपेक्षा का भाव भी देखने को मिलता है। इन परिस्थितियों में मुझे लगता है कहीं ना कहीं हम सबको भी एक सीख लेने की ज़रूरत है। एक प्रयोग भी किया जा सकता है, हमें आत्मचिंतन व मनन की भी ज़रूरत है। क्या हम अपनी, जिसका आदरणीय मंत्री जी ने एक उदाहरण दिया था 80 साल की बहू का, क्या हम अपनी बहू के साथ बेटी जैसा आचरण करते हैं? क्या हम अपने बेटे को बराबरी का दर्जा देकर उसके साथ दोस्ती जैसा व्यवहार करते हैं? और यदि नहीं करते हैं तो मुझे लगता है कि इस दिशा में हम सबको आत्मचिंतन करना चाहिए। ज़माना बदल रहा है, युग बदल रहा है, हम लोग परिवार में रुकते नहीं हैं, परिवार से बाहर निकल जाते हैं। लोग कहते हैं कि हम अपने घरों में रुकते हैं तो शायद उनको क्लेश, और ना जाने कितना, जिनको कहा जाता है कि स्ट्रेस, मेंटल स्ट्रेस, वो हमें झेलना पड़ता। वो पड़ोस में चले जाएंगे, क्लब में चले जाएंगे, बाहर चले जाएंगे, मार्केट में चले जाएंगे, सुबह निकल जाएंगे, शाम को वापस आएंगे। घर से दूर रहना, कहीं ना कहीं इसमें आत्मचिंतन हम सबको करने की ज़रूरत है। और सबसे बड़ी चीज़ होती है, जिसका कई लोग जो पुरस्कृत हुए हैं उन्होंने अपने जीवन से सिद्ध किया है, कि सकारात्मकता में जीना। वी हैव टू लिव इन पॉजिटिविटी। मुझे लगता है कि जहाँ तक मंत्रालय का काम है, भारत सरकार का कई कल्याण हेतु कदम उठाए गए हैं। नेशनल प्रोग्राम फॉर हेल्थ केयर ऑफ द एल्डरली के तहत अधिक आयु के लोगों की चिकित्सा के लिए विशेषज्ञता पर आधारित सेवाएं दी जाएंगी। एक उदाहरण आया है भेल का, बहुत अच्छा लगा। दे आर टेकिंग केयर ऑफ देयर रिटायर्ड पीपल, बहुत अच्छा है। मुझे तो लगता है कि शायद इस प्रकार की परंपरा को यदि हम सभी जितने पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं वो फॉलो करेंगे तो बहुत अच्छा है। क्योंकि जिस व्यक्ति ने आपके संस्थान को जीवन अपना समर्पित कर दिया और रिटायरमेंट होने के बाद में भी उसको ये लगता है कि मेडिकल फैसिलिटीज़ के लिए वो दर दर भटके, तो मुझे लगता है कि शायद वो कभी कभी कोसता होगा कि जिस संस्थान में हमने पूरा जीवन लगा दिया वो संस्थान हमारी चिंता भी नहीं आज करता है। राज्य सरकारों के यहाँ प्रतिनिधि भी बैठे हुए हैं, उनकी सहायता से कार्यान्वित राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत अतिरिक्त स्वास्थ्य बीमा की सहायता दी जा रही है। जनवरी 2017 में प्रधानमंत्री जी ने जीवन बीमा निगम द्वारा कार्यान्वित की जाने वाली वरिष्ठ पेंशन बीमा योजना की घोषणा की है। इस योजना के तहत वरिष्ठ नागरिकों के लिए 10 वर्षों की अवधि के लिए 8% सालाना की दर से आमदनी सुनिश्चित की गई है। अधिकांश राज्य सरकारें वरिष्ठ नागरिकों की पेंशन के लिए अतिरिक्त अंशदान भी उपलब्ध कराती हैं। वरिष्ठ नागरिकों की सुरक्षा एवं संरक्षा के लिए सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा मेंटेनेंस एंड वेलफेयर ऑफ पेरेंट्स एंड सीनियर सिटीजन्स एक्ट लागू किया गया है, जिसके तहत राज्य सरकारों और अधिकारियों को आवश्यक प्रावधान बनाने के स्पष्ट दिशा निर्देश दिए गए। वरिष्ठ नागरिकों को सक्रिय जीवन जीने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए ताकि वे आर्थिक रूप से स्वतंत्र रह सकें। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा अप्रैल 2017 से शुरू की गई राष्ट्रीय वयोश्री योजना के तहत गरीबी की रेखा में आने वाले वरिष्ठ नागरिकों को फिजिकल एड्स तथा असिस्टेड लिविंग डिवाइसेस उपलब्ध कराए जा रहे हैं। मुझे बताया गया है कि मंत्रालय द्वारा वयोवृद्ध लोगों के हित में एक नई नीति पर काम चल रहा है। मैं मंत्री महोदय और उनकी टीम को उनके प्रयासों में सफलता के लिए अपनी शुभकामना व्यक्त करता हूं। मैं एक बार फिर आज सम्मानित किए गए संस्थानों और वरिष्ठ नागरिकों को बधाई देते हुए आप सभी लोगों के स्वस्थ एवं मंगलकारी जीवन हेतु अपनी शुभकामनाएँ देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद।